भाइयों, धान की जो पराली होती है उसमें मॉइस्चर या नमी बहुत ज़्यादा होती है, जिसके कारण आग लगाने से वह पूरी तरह नहीं जल पाती है और धुआं बहुत छोड़ती है। जो अधिक धुआं छोड़ने से वातावरण में बहुत प्रदूषण फैल जाता है। इसका सही उपयोग करने के लिए आप इसको इकट्ठा करें और या तो पशुओं को चारे के रूप में उपयोग करें या तो इसको सड़ा के खाद बना लें। जलाने से प्रदूषण बहुत फैलता है और वो ठीक से जल भी नहीं पाती है और नुकसान ज़्यादा होता है। आप अगर फेसबुक है तो मेरे चैनल को फॉलो करें, लाइक करें और कमेंट करें। अगर यूट्यूब पे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। धन्यवाद।